गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम इंग्लिश में साउंड ऑफ आई करेंगे। तो आई में कल मैंने आप लोगों को आई एन करवाया था, आज हम लोग करेंगे आई डी वाले वर्ड्स। तो सबसे पहले हम लिखेंगे किड। तो किड लिखोगे के आई डी, किड। सेकंड लिड, एल आई डी, लिड। उसके बाद बिड, बी आई डी, बिड। उसके बाद हिड, एच आई डी, हिड। उसके बाद मिड, एम आई डी, मिड। उसके बाद डिड, डे आई डी, डिड। तो आप भी इसी प्रकार साउंड बोल बोल कर डिक्टेशन में लिखेंगे। आप दोनों इकट्ठी भी लिखेंगे, आई एन की भी लिखेंगे और आई डी की भी लिखेंगे। ओके।